एक बार हल्क और उसका एक अच्छा दोस्त खेत में मिलकर मेहनत से काम कर रहे थे। चारों तरफ हरियाली थी और खेतों में शांति थी। तभी अचानक गांव से एक छोटा सा बच्चा दौड़ता हुआ आया। उसकी आंखों में डर था और वह कांपती आवाज में बोला, हल्क भैया, गांव में एक शेर आ गया है। हल्क ने एक पल भी देर नहीं की। वह जोर से खेत से गांव की ओर दौड़ा। उसकी ताकत देखकर शेर डर गया और जंगल की तरफ भाग गया। हल्क ने गांव वालों की जान बचा ली। गांव में खुशियां लौट आईं। सब लोग हल्क को धन्यवाद देने लगे। फिर हल्क रोने लगा क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया,